तो मेरे को बात नहीं करनी तेरे से। कौन बोल रहा है? कौन बोला? क्या मतलब बात ही नहीं करनी? तो बोल कौन रहा है तू? तो बात नहीं करनी ना, नहीं करनी तेरे से बात मेरे को। अबे तो फोन तूने किया है हाँ ना? तो मैंने किया है यही कहने के लिए कि बात नहीं करनी तेरे से मेरे को। अबे जब बात ही नहीं करनी हाँ, तो फोन क्यों किया तूने? यही बताने के लिए कि बात नहीं करनी तेरे से। देख, मुझे भी नहीं करनी तेरे से बात। हाँ तो मुझे नहीं करनी तेरे से बात। तू क्या नहीं करेगा? मैं ही नहीं कर रहा तेरे से बात। अबे मैं ही नहीं कर रहा तेरे से बात। मैं नहीं कर रहा तेरे से बात, समझ गया? ओ हेलो रुक, हाँ। सुन पहले इधर। नहीं क्यों सुनू? जब बात ही नहीं करनी मेरे को। अबे तो मैं क्या बात करने के लिए मर रहा हूँ? हाँ तो मैं भी तो नहीं मर रहा हूँ, नहीं करनी ना तेरे से बात, नहीं करनी। अबे मेरे को भी नहीं करनी तेरे से बात। तो मुझे कौन सी करनी है? तो मुझे कौन सी करनी है तेरे से बात? मुझे तो बिल्कुल भी हाँ तो मुझे भी नहीं करनी ना। एक काम करते हैं, चुप रहते दोनों, चुप रहे। रहना चुप। हेलो है भाई तू? चुप, बात ही नहीं करनी ना तूने, बात ही नहीं कर रहे हम। चलो